हेलो दोस्तों। आज मैं फिर एक नए सेशन में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की जो क्लास होने वाली है, मैं जैसा थंबनेल में लिखा हुआ है कि कैसे करें टाइपिंग की शुरुआत, मैं इस वीडियो पे ही मैं चर्चा करने वाला हूं। वीडियो को शुरुआत करने से पहले मैं आपको ये सभी को ये बताना चाहता हूं कि मैं वर्तमान में अभी सीनियर क्लर्क के पोस्ट पे आरआरबी एनटीपीसी 2019 के माध्यम से मैं चयनित हूँ और वर्तमान में मैं उसी पोस्ट पे अभी मैं ड्यूटी कर रहा हूँ। और इसके अलावे मैंने एसएससी की परीक्षाएं जैसे एसएससी सीएचएसएल भी मैंने क्लियर किया था तथा एसएससी सीजीएल 2022 उसकी भी परीक्षा मैंने क्लियर की थी। तो जो ऐसा कि टॉपिक मैं आपको बता रहा हूँ, तो सबसे पहले आप जानिए कि हम टाइपिंग है क्या। टाइपिंग कुछ नहीं है। टाइपिंग के लिए आपको इंस्टीट्यूट जाना पड़ेगा। इसका जवाब हाँ या ना। तो मेरा मानना है ना। क्योंकि इंग्लिश की जो टाइपिंग जो होती है, हिंदी थोड़ा सा हार्ड होता है, थोड़ा सा आप मान के चलें। हिंदी में कीवर्ड ज़्यादा होते हैं। तो जो इंग्लिश की जो टाइपिंग होती है, वे वे आप अगर घर पे अगर आप कंसिस्टेंट होके 1 मंथ करते हैं तो आपकी स्पीड लमसम उतनी अच्छी आ जाएगी, उतनी हो जाएगी जिससे आप सिर्फ एसएससी की परीक्षाएं सीजीएल की जो परीक्षा होती है वो आप दे सकते हो। लेकिन थोड़ी सी प्रैक्टिस और आपको करनी होगी, क्योंकि करत करत अभ्यास के जड़मति हो सुजान, ये जानते ही हैं। प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट, ये भी आप जानते हैं। तो सबसे पहले आज का जो सेशन है मैं इसको लंबा नहीं करूँगा। मैं बस इतना बताना चाहूँगा कि एसएससी में जो अभी वर्तमान में जो आपकी जो 2024 की जो मेंस की जो परीक्षाएं हुई, जिसमें कि काफ़ी छात्रों को टाइपिंग से जूझने का मौका मिला। ऐसा क्यों हुआ? क्या उनमें प्रैक्टिस की कमी थी? मेरा मानना है कि एसएससी ने भी कुछ गलती किया। ऐसा तो है हो नहीं सकता है कि बच्चों ने प्रैक्टिस नहीं की। पर हम अभी अब जो हुआ उस पर चर्चा ना करके अब आप बिल्कुल फेस स्टार्टिंग से जानिए कि मुझे टाइपिंग की परीक्षाएं कैसे करनी है। सबसे पहले आपको यह ध्यान ध्यान रखना होगा कि आपको सबसे पहले जो आप जो की जो होते हैं उसको जो मतलब कि हैंड के माध्यम से जो बैठाने का जो होता है वो आपको याद करना होगा। क्योंकि होता क्या है एग्ज़ाम में, आप अगर सिंपल अगर आप ए बी सी जैसे करके एक उंगली से अगर आप मार रहे हो तो नो डाउट कि आप कर लोगे। लेकिन अगर आप प्रेशर हैंडल कर लिए तो, क्योंकि एग्ज़ाम में क्या होता है एक साथ इतने सारे लोग का जब जब टाइपिंग स्टार्ट होता है, मैं आपको टाइपिंग एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि जब टाइपिंग स्टार्ट होता है तो होता क्या है कि एकाएक इतनी आवाज़ आने लगती है जिससे आप का जो हट का जो रेट है वो बढ़ जाता है, जिसके कारण आप प्रेशर में आ जाते हो। तो इससे बचने का यही तरीका है कि आप अभी से सबसे पहले की को याद करो। तो की को याद रखने की भी कुछ टेक्निक होती है, मैं वो आपको दूसरे क्लासेस में बताऊंगा स्टक की। अभी मैं आप इस सेशन में सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि हाँ, आप प्रैक्टिस घर पे कर सकते हैं, घर पे ही प्रैक्टिस होगा। ठीक है। दूसरा, अगर आप वैसे मतलब छात्र हैं जिन्होंने कंप्यूटर में की जो की है उस पर हाथ रखने का तो बैठ गया है, प्रैक्टिस तो कर लिए हैं, पर तब भी अभी आप कोई चीज़ को लेटर टाइप कर देता है तो आपको याद नहीं हो पा रहा है। तो मुझे लगता है कि कुछ लड़कों को या मेरे हिसाब से कह सकते हैं कुछ एस्पिरेंट्स को ऐसी भी समस्याएं होती होगी। तो इसका भी सॉल्यूशन है, तो ये भी मैं आपको अगली क्लास में बताऊंगा। क्योंकि अभी मैं सेशन को लंबा नहीं करना चाहता हूँ, मैं सिर्फ आपको बताना चाह रहा हूँ कि कहाँ कहाँ प्रॉब्लम आता है। मैं पहले फेज़ 1 का प्रॉब्लम बताया कि फेज़ 1 में आदमी को सबसे पहले जो प्रॉब्लम आती है वो होती है कि वो सोचते हैं क्या कि ऐसे मैं टाइपिंग कर लूँगा उंगली रख रख के ऐसे मार के। लेकिन मैंने आपको बता दिया कि आप उसको लिख के आप उसको पहले फिंगर बैठा के करें, वो प्रैक्टिस करें। दूसरा, फिंगर अगर आप बैठा रहे हैं तो आप फिंगर तो बैठा रहे हैं और आपको की तो याद हो रहा है, लेकिन आप उसको ये नहीं कर पा रहे हैं, याद नहीं कर पा रहे हैं, उसको भूल जा रहे हैं। उसका भी एक तरीका है।
तीसरा तरीका क्या है, तीसरे स्टेप के जो बच्चे होते हैं, अब उन्हें क्या हो गया है, फिंगर रखने आ गया है, उन्हें याद हो गया है, वे लिख लेते हैं, लेकिन कोई पैसेज में उनका रफ्तार 15 तक ही आ रहा है और वे समझ नहीं पा रहे हैं, तो उनका भी एक सॉल्यूशन है। ये थर्ड स्टेप का है। चौथा, आप वो स्टेप को भी पार कर चुके हैं, क्योंकि आप बहुत लंबे समय से कर रहे हैं। अगर वो स्टेप को भी पार कर चुके हैं, तो पांचवा स्टेप आता है कि आपकी स्पीड 30 वर्ड पर मिनट आ गई है। आप कोई भी जैसे टाइपिंग टेस्ट जो ऑनलाइन जो भी आप जिसे भी आप देते हैं, सोनी टाइपिंग बाबा जो भी है आपका, तो अब आप 30 तक स्पीड से जा चुके हैं, लेकिन आपका 35 वर्ड पर मिनट नहीं आ रहा है। आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्यों नहीं आ रहा है, उसका भी एक सॉल्यूशन है। और एक आखिरी स्टेप होता है, वो होता है 35 से 40 तक में जब आप स्ट्रक कर जाइएगा, तो आखिरी स्टेप होता है 40 से 50 आने में। ये सबसे क्रूशियल स्टेप होता है। ये स्टेप अगर आप पार कर जाइएगा, तो अगर आपका 50 वर्ड पर मिनट भी एग्ज़ाम में आपका मतलब आप यहाँ घर पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आप ये मान के चलिए कि आप जो डेटा एंट्री ऑपरेटर जो एसएससी सीएचएसएल के द्वारा जो पोस्ट को भरे जाते हैं, वो पोस्ट के लिए वो पोस्ट का में भी अगर टाइपिंग की आपको ज़रूरत पड़ी, तो आप उसे कर पाएंगे। तो मुझे आपसे इतनी गुजारिश है कि आप इस चैनल से जुड़े रहें और आप मुझे अच्छे रिस्पॉन्स दें। तो अगर आपका अच्छा रिस्पॉन्स मिला, तो मैं धीरे-धीरे एक-एक करके जितनी मैं आपको समस्या बताया, वो एक-एक समस्या को धीरे-धीरे तोड़ के बताने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद। और अंतिम बात मैं आपको ये और बताना चाहता हूँ कि आप मेरे चैनल खोल के आप मेरी प्रीवियस वीडियो को देखें। तो मैंने बहुत लगभग 2 साल पहले मैंने एक वीडियो डाला था, जिसमें मैं दिखाया था कि कैसे आप टाइपिंग करेंगे। फिलहाल मैं आपको नए तरीके से बताऊँगा, लेकिन आप ये वीडियो देख के थोड़ा-सा अंदाज़ लगा लीजिए। वैसे बच्चे जो कि उनका मेंस का एग्ज़ाम 20 जनवरी को है, वे थोड़ा-सा देख लें, शायद उन्हें हेल्प हो जाए।